अष्टम स्कंद षोडश अध्याय श्री शुक उवाच शुण परीक्षनुपमणि कश्यप मुखो वाक्य शुणि चित्ते कल्पिला अंतर्गते विधिपूर्वक पयोव्रते द्वादश दिने पयोव्रत कला से होई आनंदित एकाग्र चित्ते हरिपादे सेवा कल्पिला अप्रमादे सुदृढ़ मने बुद्धि बले इंद्रिय धइला निश्चले अदिति पयोव्रत तो से विष्णु मिलिले तार पासे शरीर जेने नीलघन पीतवसन परिधान आजानुलंबे चारिभुजे गदा कमल चक्र साजे समीपे विष्णु रूप देखी उन्मील कलावे नियाकी उठिला शोक गद गदे शिरे निवेशी पद्मपादे भूमिरे दंडवते सोई कर अंजलि शिरे देई आनंद सागरे बुड़िला निज शरीर पाशोरिला शरीर कंपिला विकले कंठ कुंठित अश्रुजले बदनु वचन न स्फुरे प्राण होइला कंठ द्वारे चकोर चंद्र देखी जेने अमृत पिय लोचने मन निवेशी कृष्ण पादे आनंदे शोक गद गदे बोलई विष्णु मुख चाहि सानंदे शिरे कर देई अदितिरुवाच यज्ञ पुरुष जगन्नाथ तोर चरणे सर्वतीत सर्वमंगल तोर नाम रूप रूप सर्वकर्म शरणागत विश्वरूपी विश्वभावन विश्वव्यापी स्थिति संयम सहारण तु नाथ परम कारण आत्मसंपद बुद्धि ज्ञान तोर प्रसन्ने पांति जन कैवल्य ज्ञानर संतोषे अन्ते परम पदे मिशे नाथ तोहर चरण निर्भये पशिली शरण सकल दुर्गम तरंती जन्म मरणु निस्तरंती नाथ प्रभु आदि मूल शुणिमा मोहर विकल दुखे कंपित मोर प्राण तो पादे पशिली शरण ए पुत्रे न रहंती स्वर्गरे भोनाथ शरण तोहरे सपत्नी दुख कि न जाणु तु नाथ अंतर्जामी जेणु शुणी अदितिर वचन प्रसन्न कमल लोचन अदिति वदन नाई कहंती प्रभु भावग्राही श्री भगवान वाच शुण अदिति देवमात मु जाने तोर मनोरथ बळी जे स्वर्ग बळे नेला विकले इंद्र पळाइला देवे मारिबे ताकु रणे कांदिबे दैत्य नारी गणे स्वामी मरणे अति दुखी तु ताहा देखी हेबु सुखी ए स्वर्गे बसिब इंद्र तोर संगते घेनी सर्वसुर सकल संपद मिलिब त्रिलोक निश्चले पालिब हेमंत चित्ते कलु तुई शुण कहिबी जाहा मुहिम असुरे थाई स्वर्गपुर बळे होइले बलियार बलि संगते घोर रणे काहि जिणिबे देवगणे एकथा बोले मु जाणई तोर पुत्र को भय नाही तुझे मोहर पाद जुगे सेविलु पयो व्रत मार्गे से कथा अन्यथा नहिब एहा जानती ब्रह्मा शिव तपे तू तोषी अच्छु मते इंद्र संपद रक्षा अर्थे मोहर सेवा व्रत फल केवे नुह विफल मुहि से अंशे तोर गर्भे जन्मी भी पय व्रत भावे ए व्रत महिमा एमंत अवश्य मते लभे सुतम तोर पुत्र को मु रखिबी शत्रुंक भय निवारिबी निश्चय रखिबी देवकुल तु स्वामी संगे कर मेलम ए व्रत फल तेबे पाई विश्वासे पर को न कहिम सर्वसंपद लभ तुई देवमाता को एते कहिम श्री शुकवाचम तक्षणे होइले अंतर शुण परीक्षनुपवोर एमंते विष्णुर वचने अदिति जानते तो समने आनंदे प्रभु ऋषिकेश कश्यप शरीरे प्रवेश विष्णुर तेज बहु शशि रवि उदित प्राय ऋषि अमर गुरु लग्न बेले उच्चे अछंती ग्रह बळे मुहूर्त नाम अभिजिते पति कामिनी एक जुक्ते रति आनंदे रति वीर्ये गर्भ संचारे तेज पुंजे दारु घर्षणे अग्नि जेने वायु संजोगे लागे बने अदिति विष्णु गर्भ धरी शशांक प्राय मनोहरी दिशे अदिति रूप कांति दिन को दिने बढ़े ज्योति अदिति गर्भर संचार से कथा जानी वेद वर रजनी काले ब्रह्मा आसी अदिति निद्रा स्थाने बसी गर्भ को चाहि प्रजापति आनंदे कले दिव्य स्तुति ब्रह्मवाचम जय अनंत तोर नाम नमो नमस्ते त्रिविक्रम
नमो ब्राह्मण भगवत नमस्ते त्रिगुणजितं नमस्ते कृष्णगर्भरूपी नमस्ते सर्वलोकव्यापी त्रिनाभ विष्णु शिव इष्ट हे देवगर्भ हे त्रिपिष्ट हे सृष्टि आदि अंत मध्य तु नाथ विहरु आनंदे तुम्भे अनंत शक्तिधर मन वचने अगोचर तु काल रूपी ए जगत सर्जी पालन करुअंत नीरजे सने सृष्टि अंते पशे जलधि गर्भगते स्थावर आदि जन्म हरि तु सबु आत्मा रूप धरी तोर मायारे चले जने तो रूप जानिबे के सने जंतुक बाह्य अभ्यंतर तो तहु के अछि अपारम जले पड़ती जेउ प्राणी से जेबे न लभे तरुणी से काहीं जलधि तरिवे जे न पसंती तोर भावे हेमंत करी नाना स्तुति निज भुवने प्रजापति आनंद मने ब्रह्मा गला शुण राजन विष्णु नीलाम भाषा प्रबंधे भागवत कहिला विप्र जगन्नाथ बामन रूप धरी एवे विष्णु जे बळी कि छळिवे एकथा एक मने शुणी तरिव भवत रंगिणी इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां सहितां 82 अष्टम स्कंदे अदिति गर्भगते नाम षोडशोऽध्याय। बोल आनंदे एक बार हरि हरि बोल।